जानवर की ओरिजिनल आवाज कैसे है, आइए देखते हैं। सबसे पहले विलुप्त हुए डायनासोर की ओरिजिनल आवाज कैसे होते हैं, आइए सुनते हैं। अक्सर हम फिल्मों में सुनते हैं, आज ओरिजिनल सुनेंगे कैसे होते हैं। नंबर 2, जंगली भालू, जिसका आवाज आप लोग सुनकर हैरान हो जाओगे। और लास्ट वाला जानने के लिए आप अगर इंडिया से हो तो लाइक करें और सब्सक्राइब करें, और पाकिस्तान से हो तो कमेंट करें। देखते हैं मेरा वीडियो ज्यादा कहाँ पर दिखाई देते हैं। नंबर 1, जंगल की नशेड़ी गुंडा एनी बेधड़ की ओरिजिनल आवाज कुछ ऐसी होते हैं।